पुष्पा चौदेव ज्ञान भानुना प्रकाशे जगजाने उपकारी प्रभु श्रीमद् कृपाति सुख जीव वेदों ने कामती सुनी मुझु संयमें वर्त सम्य प्रकार थी गुणी चैतन्य लक्षण सर्वे प्रकार थी सिद्ध संसारी संसारीवा देव शक्तिमान् स्थावरो स्थिति जडा स्त्रीनु न मोक्ष कारणी मात्र स्पर्शे दि युक्त इंद्रिय जीव चे चो पच इंद्रिय प्रकारे जो संसारी जीव सामटा पृथ्वी अग्नि वायु वनस्पति वो धारे जीवन पंचेंद्री विकलेन्द्रिय सात वेदे बधा जीव जाने ज्ञान तींद्रिय विकेन्द्री विकलेन्द्रिय संियापंच्रिय तना वेद संसारी जीव पाठते एक जा चे जाना वेद न जीना गे कहला ते रोक पाप अस्त्र वनस्पति तरण वेदों साधारण प्रत्येक बेद था गणे जुदा वेदो पादर सूक्ष् वेद सौ स्थावर नादश वेद जो एकादश दश साथे वेदो जाणे जूतो दश स्थावर पञ्चे वेदी वारे पञ्चेन्द्रि वलेन्द्रि तृणे वी सूक्ष्म बाजरे गेन्द्रितु सा बता पर्याप्त पर्याप्त चौदे जीव समासे राशिलाख जातीना संसारी चे। काये जड़ काये वायु कायनी पृथ्वीकाय तरनी गोदे साधारण हरितनि जाति दरे लाख आ பிரியேக்க दयालु जीव राख जाती बेदे गणो संज्ञा ते गणय्रमे भूमिकाय अपयग्निकायने वायु काय

गमदा कुवे काया कषाय इन्द्रियगतियोगादिकारणे मूढाचार सुपंडित सर्वज्ञानी जनों कथे सत्संगे सद्विचारे जे आगना सदगुरी वह सुखे सुखे सदापाउन्नति बदने लहे वांची सत सतशास्त्र से वैराग्य त्याग के मोक्ष आत्मलक्ष अपेक्षाए भेद चे तृण जीवन आत्महित तृण सद्गुरु मनावेते मानीने बवगाड़ता आग्रहो ग्रही चुके ते सत्य तीजाग्नानी सुवैरागी साक्षी बोध स्वरूप जे दासीन देखाता आत्मता गजे गारी स्वच्छंद भाव ते उदया दीन वर्तता संयोगिन तदा का